अगर मैं कहूँ आप डिकोडिंग वाईटी का बैकग्राउंड साउंड इफेक्ट लेके भी कुछ नहीं कर सकते तो दोस्तों आपको थोड़ा गुस्सा आता होगा, बट दोस्तों ये मैं सिर्फ आपके लिए ही कह रहा, क्योंकि दोस्तों साउंड इफेक्ट तभी अच्छा लगता होगा जब आपका वॉइस डीप एंड क्रिस्पी हो। अगर आपको वॉइस एडिटिंग करना आता है तो दोस्तों ठीक है, लेकिन नहीं आता दोस्तों आप ये वीडियो को देख सकते हो। अब मैं बता दे रहा हूँ दोस्तों आप वॉइस इफेक्ट कहाँ से ले सकते हो। तो दोस्तों पहले तो हम सब क्रोम में आ जा रहे हैं। क्रोम में आने के बाद दोस्तों यहाँ पे सर्च कर लेना है। डिस्प्ले पे एक लिंक दोस्तों शो कर रहा है, ये सर्च करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक चैनल ओपन हो जाएगा। चैनल ओपन होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फर्स्ट वीडियो में जाना है। फर्स्ट वीडियो में दोस्तों डिकोडिंग वाईटी का बैकग्राउंड साउंड मिल जाएगा। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, बाय बाय।